Hello, my dear students. Welcome to the Rasa International School online classes. How are you? I hope you all are keeping safe and fine at home. This video is for class KG, subject English, and the topic is words ending with Y. In our previous video class, we have studied about hard and soft word of G. And in this video, I am going to teach you words ending with Y. So let's start. So open your page number 21. And topic is words ending with Y. Y acts like a special vowel other than A, E, I, O, U. जो हमारा Y है वो एक हमारा स्पेशल वॉवल है A, E, I, O, U के अलावा. ठीक है. वर्ड्स with long vowel sound of E, Y comes at the end of word and there is no other vowel present. जो हमारा लेटर Y है, जो हमारा लेटर Y है उसकी हमारी 2 साउंड्स होती हैं. एक हमारी होती है लॉन्ग एंड एक हमारी होती है शॉर्ट. लॉन्ग साउंड होती है I एंड जो शॉर्ट साउंड होती है वो होती है E. लाइक क्राई. व्हाट? क्राई. सो चिल्ड्रन ध्यान से सुनिए मैं क्या बोल रही हूँ. क्राई. तो लास्ट में क्या आ रहा है? एक लॉन्ग आई आ रहा है. क्या आ रहा है? क्राई. CRY. क्राई. जैसे कि वर्ड में हमारे लास्ट में Y आया तो हम उसकी क्या साउंड बोलेंगे? जैसे कि शॉर्ट वर्ड में कभी भी Y अपीयर होता है तो हम उसका जो साउंड होता है वो हम लॉन्ग बोलते हैं. लाइक क्राई. नेक्स्ट इज SKY स्काई. कैसे रीड करेंगे हम इसे? मेरे साथ बोलते चलिए. स्काई. एक बार फिर से स्काई. अच्छा एक और. नेक्स्ट इज फ्लाई. FLY फ्लाई. लास्ट में कौन सा साउंड आ रहा है चिल्ड्रेन? जरा ध्यान से सुनिए फिर मुझे बताइए. फ्लाई. क्या? फ्लाई. यस, आपने बिल्कुल सही सुना. लास्ट में आपका आता है आई. फ्लाई. जिसकी एक बार फिर से हम रिपीट करते हैं. क्राई. स्काई. फ्लाई. जैसे कि हमने इन तीनों वर्ड्स के पीछे एक लॉन्ग आई साउंड आ रही है. कौन सी साउंड आ रही है? एक लॉन्ग आई साउंड आ रही है. ठीक है. तो आपने अच्छे से समझा? गुड. नेक्स्ट इज वर्ड्स विथ शॉर्ट वॉवल साउंड ऑफ I. Y comes at the end of word. There is another vowel present. अभी मैंने जैसे कि बताया था आपको कि वॉवल जो Y है उसकी 2 साउंड्स होती हैं. एक लॉन्ग होती है, एक शॉर्ट होती है. लॉन्ग वाली अभी मैंने आपको बताई थी I, लाइक क्राई. एंड ये आपकी कौन सी है? शॉर्ट. सो फर्स्ट पिक्चर इज दिस. सो JELLY. तो हम इसे कैसे पढ़ेंगे? जेली. कैसे? जेली. लास्ट में आपने सुना क्या आ रहा है? E. जेली. यस, आपने बिल्कुल सही सुना. क्या मैं बोल रही हूँ पीछे? जेली.
ऐसे ही नेक्स्ट है आपकी बेबी, BABY, बेबी, बेबी, ई, वेरी गुड। नेक्स्ट पिक्चर आपकी PUPPY, पपी, पपी, लास्ट में ई की साउंड आ रही है ना, यस। सो चिल्ड्रन अंडरस्टैंड, गुड। नेक्स्ट इज राइट एंड रीड अलाउड। आपको अब यहाँ लिखना है और पढ़ना है, ठीक है। तो फर्स्ट पिक्चर आपकी फ्राई, फ्राई। आपने सुना चिल्ड्रन मैं क्या बोल रही हूँ, फ्राई। यहाँ कौन सी साउंड आ रही है वाई की, लॉन्ग साउंड, आई साउंड, फ्राई। तो यहाँ क्या आएगा आपका, फ्राई, यानी कि वाई। ओके किड्स, नेक्स्ट पिक्चर इज लेडी, LADY, लेडी। कौन सी साउंड आ रही है आपके पीछे, शॉर्ट साउंड, शॉर्ट ई साउंड, लेडी। सो यहाँ आपका आएगा वाई, सो राइट हियर वाई। नेक्स्ट पिक्चर इज हियर DADD डैश। सो यहाँ पिक्चर में आपके में कौन है, डैडी, व्हाट, डैडी। सो राइट हियर वाई, डैडी। तो यहाँ हमारी कौन सी साउंड है चिल्ड्रन, डैडी, यस, शॉर्ट ई साउंड। सो चिल्ड्रन अंडरस्टैंड, आपको समझ आया ये टॉपिक, आई होप यू हैव अंडरस्टूड, वेरी गुड। स्टे होम, स्टे सेफ, थैंक यू।